हेलो दोस्तों, स्वागत है रेलफेंस असम यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूँ मैं आप लोगों के लिए। जी हाँ दोस्तों, फिर से एक नया वीडियो। तो दोस्तों ये वीडियो होने वाला है अबाउट NTES सिस्टम के बारे में। तो दोस्तों मैंने प्रीवियस वीडियो में बोला था अबाउट जो कि ऑनलाइन जो कि आप लोग लाइव ट्रेन इंक्वायरी कर सकते हैं, जो कि लाइव ट्रेन स्टेटस आप लोग कैसे देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आप लोग को मालूम चलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो उसके बारे में ही है। तो दोस्तों आप लोग को थंबनेल एंड टाइटल देख के शायद मालूम चल गया होगा पहले ही। तो दोस्तों मैं पहले ही बोल दूं, इस वीडियो को एकदम लास्ट तक देखिए। दोस्तों मैं हर वीडियो में बोलता हूँ लास्ट तक देखिए, बट ये वीडियो और ज्यादा स्पेशल है क्योंकि अगर इस वीडियो को आप लोग देख लेते हैं अच्छे से तो दोस्तों आप लोग को थोड़ा बहुत मदद हो जाएगा। अगर आप लोग कहीं में ट्रेवल करने वाला है, तो अगर आप लोग को कुछ भी जानना होगा उस पर्टिकुलर ट्रेन के बारे में, जिस ट्रेन में भी आप लोग सफर करना चाहते हैं, तो दोस्तों थोड़ा बहुत आप लोग को हेल्प हो जाएगा, मैं मानता हूँ। तो दोस्तों इसीलिए इस वीडियो को अच्छे से देखिए ताकि आप लोग मुझे यानी मेरे वीडियो के नीचे कमेंट करने से अच्छा है आप लोग खुद देख सकते हैं दोस्तों। तो जो कि डायरेक्ट आप लोग को मैं लिंक बोलूँ या ऐप बोलूँ या वेबसाइट बोलूँ, तो दोस्तों इस वीडियो में एकदम इसीलिए मैं बोल रहा हूँ लास्ट तक बने रहिए। तो मैं आप लोग को स्क्रीन में अच्छे से करके दिखाऊंगा मैं खुद कि आप लोग कैसे देख सकते हैं जो कि लाइव ट्रेन स्टेटस। और ऐसे तो बहुत सारे ऐप है जैसे कि रेल यात्री, फिर उसके बाद ऐसे ही बहुत सारे जैसे कि रेल इंडिया इन्फो, और ऐसे ही कई सारे ऐप्स या वेबसाइट्स है जहाँ से आप लोग देख सकते हैं। बट उन वेबसाइट्स पर थोड़ा बहुत कभी कभी एरर दिखाता है जो कि आप लोग समझ सकते हैं। तो दोस्तों ये जो मैं आप लोग को बोलने जा रहा हूँ, ये इस वेबसाइट के बारे में, ये आप लोग बोल सकते हैं ऐप के बारे में। तो ये ऐप में भी आप लोग को अवेलेबल होगा और साथ ही वेबसाइट में भी आप लोग जाके इस चीज को आप लोग देख सकते हैं। तो पहले मैं बोल रहा हूँ NTES जो कि इसका फुल फॉर्म है, तो नेशनल ट्रेन इंक्वायरी सिस्टम। नेशनल ट्रेन इंक्वायरी सिस्टम इसका फुल फॉर्म है। और साथ ही अगर मैं और बोलने जाऊँ तो इसको आप लोग प्ले स्टोर में भी आप लोग को ये मिल जाएगा। तो मैं आप लोग को हो सके तो उस जो कि NTES जो कि वेबसाइट का लिंक है, तो मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करने के लिए कोशिश करूंगा। और साथ ही जो कि आप लोग को मैं ऐप के लिए भी जो कि लिंक है प्ले स्टोर में जो कि अवेलेबल है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करने के लिए कोशिश करूंगा जो कि लिंक है। तो आप लोग डायरेक्टली जाके डाउनलोड कर सकते हैं और आप लोग यूज़ करना मतलब सीख सकते हैं उसको। तो दोस्तों चलते हैं स्क्रीन की तरफ, तभी आप लोग को मालूम चलेगा। तो आइए स्क्रीन की तरफ और हम लोग जानते हैं इसके। आप लोग भी देख सकते हैं मोबाइल पर, या आप लोग डेस्कटॉप मोड पर भी जो कि ऑन करके आप लोग देख सकते हैं अपने मोबाइल पर, या अगर कुछ पीसी या लैपटॉप वगैरह है तो दोस्तों आप लोग उस पर भी आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अभी मैं गूगल पर अभी टाइप करूँगा तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं जो कि NTES सिंपली मैं टाइप करूँगा तो आप लोग देख सकते हैं ऊपर में inquiry.indianrail.gov.in आ रहा है जो कि लिंक, तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। तो ये इसीलिए आ रहा है दोस्तों क्योंकि एक गवर्नमेंट वेबसाइट है, यानी इंडियन रेलवेज का एक ऑफिशियल वेबसाइट है जिस पर आप लोग टिकटिंग जो कि बुकिंग कर सकते हैं, और साथ ही जो कि आप लोग अदर जो कि सीट अवेलेबिलिटी या अदर जो कि ट्रेन स्टेटस के बारे में आप लोग सब कुछ जान सकेंगे दोस्तों इस वेबसाइट के थ्रू, इस ऐप के थ्रू आप लोग जान सकेंगे दोस्तों। तो सिंपली मैं अभी इस वेबसाइट पर प्रेस करूँगा दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने प्रेस कर दिया इस वेबसाइट पर, तो वेबसाइट पर प्रेस करने के बाद आप लोग देख सकेंगे दोस्तों जो कि, तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी यहाँ में आप लोग देख सकते हैं स्पॉट योर ट्रेन। तो अगर इस ऊपर में आप लोग जो कि मेनू बार आप लोग को दिख रहा है जो कि राइट साइड में आप लोगों का, तो इस पर अगर आप लोग क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप लोग देख सकते हैं स्पॉट योर ट्रेन, लाइव स्टेशन, ट्रेन शेड्यूल, उसके बाद जो कि बिटवीन स्टेशन जो कि है ट्रेन का, तो वो भी आप लोग देख सकेंगे। और उसके बाद एक्सेप्शनल ट्रेन कौन कौन से अभी फिलहाल चल रहा है तो वो सब भी आप लोग जान सकेंगे। और अगर कोविड स्पेशल के बारे में आप लोग को जानना है तो मोर इन्फॉर्मेशन पर आप लोग क्लिक करना होगा। उसके बाद आप लोग इस पर आप लोग जान सकेंगे कोविड-19 पार्शियल स्पेशल ट्रेन के बारे में जान सकेंगे। फिर उसके बाद एवरेज डिले कितना हुआ पर्टिकुलर ट्रेन का आप लोग जान सकेंगे। उसके बाद हेरिटेज ट्रेन के बारे में अगर आप लोग को जानना है तो वो भी आप लोग इस जो कि वेबसाइट पर आप लोग को मिल जाएगा। तो हेरिटेज ट्रेन में आप लोग को मैं दिखा रहा हूँ अभी क्लिक करके। तो हेरिटेज ट्रेन पर क्लिक करने के बाद तो ऑल हेरिटेज ट्रेन जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कलका शिमला जो कि स्पेशल ट्रेन है, तो यहाँ पर सब कुछ लाइव स्टेटस जो कि है शो कर रहा है अभी आप लोग देख सकते हैं। तो टोटल आप लोग को यहाँ पे दिख रहा होगा 37 ऑल हेरिटेज ट्रेन। तो टोटल 37 ऑल, अंदाज़ा हो सकता है दोस्तों कि कितना ये लाभदायक या कितना भी मतलब इम्पोर्टेंट वेबसाइट या जो कि ऐप आप लोग बोल सकते हैं दोस्तों। तो सब कुछ आप लोग लाइव आप लोग देख सकेंगे कि कैंसिल होगी, अगर कैंसिल होगा तो इस पर नहीं दिखाएगा। तो दोस्तों दार्जिलिंग जो कि दार्जिलिंग से लेके घूम जो कि दार्जिलिंग जॉय राइड है, तो उसके बारे में भी आप लोग को जानने के लिए मिलेगा। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। तो हेरिटेज ट्रेन के बारे में अगर बोलने जाए तो आप लोग को दिखा दिया मैंने। उसके बाद अगर फिर से आप लोग को स्पॉट योर ट्रेन के बारे में या मतलब कोई भी ट्रेन अगर आप लोग को स्पॉट करना है तो इस पर आप लोग को क्लिक करना होगा। तो सिंपली क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग को पूछा जाएगा ट्रेन नंबर और नाम। तो ट्रेन नंबर अगर मैं टाइप करूँगा अगर DBRG, ठीक है, DBRG मैंने टाइप किया तो आप लोग देख सकते हैं 02503 DBRG NDLH यानी डिब्रूगढ़ टू न्यू दिल्ली जो कि राजधानी स्पेशल है। तो इस पर मैं सिंपली क्लिक कर दूँगा, स्पॉट करना होगा। तो दोस्तों उसके बाद जो कि जर्नी स्टेशन मुझे सिलेक्ट करना होगा। तो जर्नी स्टेशन में मुझे अगर जाना होगा न्यू दिल्ली तो न्यू दिल्ली में सिलेक्ट करूँगा।
तो आप लोग देख सकते हैं। तो 6 नवंबर के लिए मैं ये अभी देख रहा हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं जर्नी स्टेशन न्यू दिल्ली 6 नवंबर, जो कि अराइवल जिसका 13:38 यानी 1:38 पे इसका जो कि अराइवल होगा 6 नवंबर पर। तो एक्चुअल अराइवल इसका 39 पर है, क्योंकि 1 मिनट डिलेड है। तो पहले यहाँ पे आप लोग को शो हो जाएगा, उसके बाद शेड्यूल डिपार्चर डेस्टिनेशन, फिर उसके बाद एक्चुअल डिपार्चर डेस्टिनेशन, जो कि प्लेटफॉर्म नंबर है। तो इस पर अभी आप लोग को शो नहीं करेगा। अगर आप लोग को फुल देखना है यानी फुल जो कि टाइम टेबल देखना है तो देख सकते हैं लास्ट अपडेट 6 नवंबर 2021। तो इस ट्रेन के बारे में आप लोग को दिखा देगा, यहाँ नीचे आप लोग देख सकते हैं। तो उसके बाद शो फुल रनिंग पर अगर आप लोग इसको प्रेस करेंगे तो आप लोग देख सकेंगे दोस्तों। अभी मैं आप लोग को दिखाने जा रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं जो कि स्टेशन होगा स्टार्टिंग। तो डिब्रूगढ़ से कितना बजे छोड़ा जाएगा, 1955 पर इसको छोड़ा गया है ऑन 4 नवंबर को ऑलरेडी। तो स्टेटस आप लोग देख सकते हैं, लाइव स्टेटस। तो ये है इस ट्रेन का भी लाइव स्टेटस, ठीक है दोस्तों। तो अपडेट एवेटेड, तो अभी भी इसको अपडेट होने के लिए रुका हुआ है ये। तो फॉर द 6 नवंबर। तो ऐसे आप लोग देख सकेंगे पर्टिकुलर इस रूट में कितना स्टॉपेजेस है, मतलब आप लोग जान सकेंगे इस वेबसाइट के थ्रू या ऐप के थ्रू। तो अगर आप लोग को बैक जाना होगा तो फिर से सिंपली आप लोग बैक जाइए इस वेबसाइट में। तो मैं आप लोग को दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं डाउनलोड NTS मोबाइल ऐप्स फॉर एंड्रॉयड iOS। तो सभी या विंडोज़ मोबाइल्स तो सभी में आप लोग को ये अवेलेबल मिलेगा दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं एक ऑफिशियल इंडियन रेलवेज़ का एक ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ से आप लोग टिकट जो कि आप लोग बुकिंग भी कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे आप लोग को दिखाऊंगा ट्रेन शेड्यूल या मुझे कुछ भी परचेस करना होगा यानी टिकट, ठीक है, टिकट बुकिंग अगर मुझे करना होगा तो देख सकते हैं IRCTC के थ्रू ये लिंक है। तो irctc.co.in यहाँ पे आप लोग को वेब जो कि लिंक है आप लोग को शो हो रहा है। तो ये अभी ओपन होगा तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा इस वेबसाइट के थ्रू। तो देख सकते हैं यहाँ में लिखा गया है अलर्ट ऑनेबल प्राइम मिनिस्टर मैसेज ऑन पब्लिक हेल्थ रिस्पांस। तो कोविड-19 की वजह से जो कि यहाँ पे कुछ दिया गया है। तो मास्क पहनना ज़रूरी है, फिर उसके बाद फॉलो फिजिकल डिस्टेंसिंग ट्रेन में। तो यही जो कि प्रिकॉशंस है आप लोग देख सकते हैं जो कि बोला गया है लेने के लिए। तो यहाँ पर आप लोग को सिंपली ओके दबाना होगा। उसके बाद जो कि फ्रॉम, तो सिंपली अगर मुझे डिब्रूगढ़ से जाना होगा तो दोस्तों तो डिब्रूगढ़ में, तो उसके बाद अगर मैं यहाँ पे टाइप करूँगा टू स्टेशन यानी न्यू दिल्ली। तो अगर न्यू दिल्ली में सिलेक्ट करूँगा तो आप लोग देख सकेंगे जो कि टिकट अवेलेबिलिटी जो कि है इसका 6 तारीख को। तो मैं यहाँ पे आप लोग को दिखाने जा रहा हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं डिवाइजन कंसेशन, तो सब कुछ यहाँ पे आप लोग को दिखा देगा। तो जनरल नहीं, मुझे चाहिए एक्चुअली प्रीमियम तत्काल चाहिए। अगर मैं यहाँ पे अगर ऐसे ही आप लोग फॉर एग्जांपल मैं दिखा रहा हूँ। तो सर्च में अगर मैं क्लिक करूँगा तो दोस्तों अगर मैं इसमें सर्च में क्लिक करूँगा तो कुछ भी अभी नहीं आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो फिर से अगर मैं करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग तो 2035 पर है, जैसे कि 6 नवंबर को डिब्रूगढ़ से। तो देख सकते हैं दोस्तों आप लोग। तो AC 3 टायर बुक ना हो तो इसमें अभी बुकिंग अवेलेबल नहीं है। तो देख सकते हैं ये जो कि है इसमें प्रेस करने के जो कि अभी मैं प्रेस कर रहा हूँ यहाँ पर तो कुछ भी नहीं दिखा रहा है। बट यहाँ पे देख सकते हैं क्योंकि मैंने कुछ भी क्लास सिलेक्ट नहीं किया है। तो 3rd AC में अगर मैं सिलेक्ट करूँगा तो यहाँ में बुकिंग नॉट अलाउड देख सकते हैं आप लोग। तो बुकिंग नॉट अलाउड क्योंकि ऑलरेडी जो कि है अवेलेबिलिटी में अगर मैं देखूँगा तो अवेलेबिलिटी इतना नहीं है दोस्तों। मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ तो अवेलेबल नहीं है, इसीलिए अभी नहीं दिखा रहा है दोस्तों। तो जब अवेलेबल होगा तो आप लोग को यहाँ पर दिखा देगा दोस्तों। तो यही है जो कि जैसे कि आप लोग को मैंने दिखा दिया। तो आप लोग देख सकते हैं 1 बाय 1 जो कि या आप लोग को बुकिंग करना होगा कुछ भी टिकट वगैरह तो यहीं से भी आप लोग कर सकते हैं। तो अदर डेट्स में अगर मुझे जाना होगा तो अदर डेट सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पे है ऑप्शन। तो अदर डेट सिलेक्ट करूँगा मैं। तो AC 2 टायर में सिलेक्ट करके अदर डेट्स में मैंने सिलेक्ट किया। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं 2nd AC में भी जो कि है नॉट अलाउड, बुकिंग नॉट अलाउड आ रहा है अभी फ़िलहाल। तो 1st AC में मैं देखूँगा तो 1st AC में भी नहीं है दोस्तों। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। तो अभी जैसे कि आप लोगों को मैंने फॉर एग्जांपल दिखा दिया तो आप लोग ऐसे ही देख सकेंगे दोस्तों। तो यही है एक छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए, एक इन्फॉर्मेशन वीडियो। जैसे कि मैंने बोला था एक 1 बाय 1 में स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को दिखाऊंगा। तो अगर आप लोगों को और भी जानना होगा इस ऐप के बारे में, अगर आप लोग को जानना है इन फ्यूचर तो बोलिएगा। तो हालांकि मैं अभी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करने के लिए कोशिश करूंगा जो कि ऐप का जो कि लिंक है। तो आप लोग डायरेक्टली आप लोग प्ले स्टोर में भी NTS बोल के अगर आप लोग टाइप करेंगे तो आप लोग को मिल जाएगा। तो आप लोग देख सकेंगे दोस्तों। तो यही है दोस्तों एक छोटा सा वीडियो। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए दोस्तों।
तो आज की इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू।